गर्मियों का राजा आम सिर्फ स्वाद ही नहीं बल्कि सेहत में भी बादशाह है। तो आइए आज जानते हैं आम खाने के 3 जबरदस्त फायदे। नंबर 1, चमकदार त्वचा। आम में होता है विटामिन सी और ए जो स्किन को ग्लोइंग और जवां बना देता है। नंबर 2, बेहतर पाचन। फाइबर और एंजाइम से भरपूर आम आपके डाइजेशन को करता है दुरुस्त। नंबर 3, एनर्जी बूस्ट। नेचुरल शुगर से भरपूर आम आपको देता है इंस्टेंट एनर्जी बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो इस गर्मी आम जरूर खाइए, स्वाद भी सेहत भी।